إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے۔ درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا اور ہمیں زندگی گزارنے کا سلیقہ بتایا۔ اللہ کی مرضی بتانے کے لیے اللہ نے بے شمار نبیوں اور پیغمبروں کو بھیجا، جنہوں نے اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچایا۔ ہمیں چاہیے کہ نبیوں کی بتائے ہوئے طریقے پر چل کر کے اپنی دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کریں۔ ہمارا دین دین اسلام ہے، جس میں زندگی کے تمام شعبوں کی طرف رہنمائی کی گئی ہے۔ انسان کی زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کے تعلق سے مذہب اسلام کے اندر رہنمائی موجود نہ ہو۔ ہمارا کھانا پینا، سونا جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، زندگی موت، شادی بیاہ، لین دین، تجارت و سیاست، تمام معاملات کے تعلق سے اسلام نے ہماری رہنمائی فرمائی۔ جو آدمی جس میدان میں ہے، اس کو چاہیے کہ اس میدان میں اسلامی ہدایات کیا ہیں، ان ہدایات پر عمل کرتے ہوئے دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کرے۔ آج کے خطبہ جمعہ میں جو میں نے موضوع منتخب کیا ہے، وہ ہے نکاح کے مقاصد کیا ہیں۔ انشاءاللہ اس سلسلے میں گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے کی، آپ حضرات کو سننے اور سمجھنے کی، اور ہم تمام لوگوں کو حق بات قبول کرنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی
انعامات میں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات میں سے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے ہی جنس سے تمہاری بیویوں کو پیدا کیا۔ عورت کوئی الگ ذات نہیں ہے، جس طریقے سے مرد انسان ہے اسی طرح عورت بھی انسان ہے۔ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مرد کو پیدا کیا، عورت کو بھی پیدا کیا۔ مرد اور عورت ایک ہی جنس کے ہیں، یعنی ایک ہی ماں باپ کے ہیں، انسان ہیں، ان میں کوئی دوسرا فرق نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، بیویوں کو اس لیے بنایا تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو۔ ایک انسان تھک ہار کر کے، محنت کر کے، دن بھر تھک کر کے اپنے گھر جب پہنچتا ہے، اپنے بیوی بچوں میں پہنچتا ہے، تو اس کو ایک طرح کا سکون ملتا ہے، اور وہ اپنے بیوی کو دیکھتا ہے، اپنے بچوں کو دیکھتا ہے، تو دن بھر کی تھکان بھول جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے کسی غیر کے لیے محنت نہیں کی ہے، اپنی بیوی کے لیے کیا ہے، اپنے بچوں کے لیے کیا۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس کے پاس سکون حاصل کرو۔ وَجَعْلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور تمہارے درمیان ہم نے محبت اور رحمت پیدا کر دی ہے۔ مفسرین نے یہاں بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے تمہارے درمیان مودت اور رحمت پیدا کر دی ہے۔ محبت اور رحمت دو لفظ استعمال کیا ہے، یہ دونوں میں کچھ فرق ہے۔ بعض حروف ایسے ہوتے ہیں معنی ایک ہی ہوتا ہے لیکن مفہوم وسیع ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دو لفظ کا ذکر کیا، مودتاً ورحمہ، محبت اور رحمت۔ پہلے جب انسان شادی کرتا ہے تو اس پر محبت کا غلبہ رہتا ہے، وہ اپنی بیوی کو ٹوٹ کر چاہتا ہے، بیوی اپنے شوہر کو ٹوٹ کر چاہتی ہے۔ ایک عرصہ گزر جاتا ہے، کئی سال گزر جاتے ہیں، بعد میں بیوی بیمار ہونے لگتی ہے، شوہر بیمار ہونے لگتا ہے، دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ کچھ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، تو وہ ابھی تک جو محبت تھی وہ رحمت میں بدل جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا جوڑا بنایا، وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، ہم نے تمہارے درمیان مودت، محبت اور رحمت پیدا کر دی ہے۔ میاں بیوی جب پہلے ملتے ہیں تو محبت کی بنیاد پر، اور دھیرے دھیرے وقت گزرتے ہوئے یہ چیز محبت کے بجائے رحمت میں بدل جاتی ہے۔ ایک شخص بوڑھا ہونے کے باوجود اپنی بیوی کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے، ایک عورت بوڑھی ہونے کے باوجود اپنے شوہر کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتی ہے۔ انسان کی محبت کبھی بوڑھی نہیں ہوتی، پہلے محبت رہتی ہے، بعد میں رحمت میں بدل جاتی ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اللہ نے فرمایا ان معاملات میں اللہ کی نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو غور و فکر کریں۔ نکاح کے ایک ایک معاملے میں غور و فکر کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت سارے قدرت کے نمونے ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے مقام پر فرمایا وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ، تم میں سے جو لوگ غیر شادی شدہ ہیں، مرد یا عورت، ان کا نکاح کرا دو۔ اللہ تعالیٰ نے نکاح کرانے کا حکم دیا، وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ، تم میں سے جو لوگ بھی غیر شادی شدہ ہیں، مرد یا عورت، ان کا نکاح کراؤ۔ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، تمہارے غلام جو نیک ہیں، تمہاری لونڈیاں جو نیک ہیں، ان کا بھی نکاح کرا دو۔ اللہ تعالیٰ نے غلاموں اور لونڈیوں کے بھی نکاح کرانے کا حکم دیا۔ جب غلام اور لونڈی کا نکاح کرانے کا حکم دیا تو جو آزاد ہیں، جو صاحب استطاعت ہیں، ان کے لیے مزید ضروری ہو گیا کہ وہ نکاح کی طرف قدم بڑھائیں۔ جو لوگ حیثیت رکھنے کے باوجود بھی نکاح نہیں کرتے ہیں، وہ قانون فطرت سے بغاوت کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکاح کرانے کا حکم دیا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی بھی لڑکی، کوئی بھی لڑکا اپنی مرضی سے نکاح نہیں کر سکتا۔ ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہ جمہوری ملک ہے، یہاں کئی مذاہب کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ ماضی قریب میں جو فتنے پیدا ہوئے اور بڑھتے جا رہے ہیں، اس میں سے ایک فتنہ ارتداد کا فتنہ ہے۔
आज बहुत सारे मुस्लिम नौजवान गैर मुस्लिम लड़कियों के चक्कर में फंस करके गैर मुस्लिम लड़कियों से शादी कर रहे हैं और उसका नतीजा लव जहाद के नाम पर हमारे सामने है, जो हम देख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। इसी तरीके से बहुत सारी मुसलमान लड़कियां गैर मुस्लिम लड़कों के मोहब्बत में फंस करके अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रही हैं और इर्तिदाद का शिकार हो रही हैं। मेरे भाइयों, इस बंद को अगर नहीं बांधा गया, इस सैलाब को अगर नहीं रोका गया, तो आने वाले वक्तों में ये एक और बहुत बड़ा फितना उभर करके मिल्लत के सामने आएगा। हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों के बारे में, बच्चियों के बारे में फ़िक्र करें कि कहीं तालीम के नाम पर, कहीं एजुकेशन के नाम पर, कहीं डिग्रियां हासिल करने के नाम पर हमारे लड़के और लड़कियां इर्तिदाद के शिकार तो नहीं हो रहे हैं। ये बहुत हसास मसला है और आप अगर तहकीक करेंगे तो हज़ारों की तादाद में लड़कियां इर्तिदाद का शिकार होकर के गैर मुस्लिमों से शादी कर चुके हैं। हमें इस सिलसिले में गौर करने की ज़रूरत है। अल्लाह ने फरमाया, वह अन के हल आयाम मिनकुम, गैर शादीशुदा मर्दों और औरतों का निकाह करा दो। वसालिखीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, तुम्हारे ग़ुलाम भी अगर नेक हैं और तुम्हारी लौंडियाँ भी अगर नेक हैं तो उनका भी निकाह करा दो। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अभी पोजीशन नहीं है, अभी हालात साजगार नहीं हैं, अभी माशी तौर पर कमज़ोर हैं। अल्लाह ने फरमाया, इन यकूनु फ़क़रा, अगर वो फ़कीर होंगे, मिस्कीन होंगे, युग्निहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही, तो अल्लाह ताला अपने फ़ज़्ल से उनको मालदार कर देगा। निकाह करने से इंसान की रोज़ी में बरकत होती है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि जब माशी तौर पर मजबूत हो जाएंगे तो निकाह की तरफ कदम बढ़ाएंगे। हमारा इस्लाम ये कहता है, निकाह करो, माशी तौर पर मजबूत हो जाओगे। अभी तक जो आपको रोज़ी मिलती थी, निकाह करने के बाद अल्लाह आपकी बीवी की रोज़ी भी देगा, आपके बच्चों की रोज़ी भी देगा। ये वो निज़ाम है, ये वो सिस्टम है इस्लाम का, जिसे हमें समझने की ज़रूरत है और हमें अपनी इस्लाह करने की ज़रूरत है। माशी तौर पर मजबूत होने के बाद शादी नहीं करना है, शादी करने के बाद मईशत मजबूत हो जाएगी। ये इस्लाम का वसूल है, यह अल्लाह का पैगाम है, यह अल्लाह का वादा है। इन यकूनु फ़क़रा युग्निहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही, अगर वो मिस्कीन होंगे तो अल्लाह अपने फ़ज़ल से उनको मालदार कर देगा। वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह तबारक व तआला वसअत वाला है, इल्म वाला है। अल्लाह के लिए कोई काम मुश्किल नहीं है, इसलिए अगर हम आगे बढ़ेंगे, निकाह करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला निकाह की बरकत से हमें माल देगा और हमें मजबूत कर देगा। इन आयतों से मालूम हुआ कि कोई भी लड़की, कोई भी लड़का अपनी मर्ज़ी से माँ बाप को ठुकरा करके शादी नहीं करेगा। आज बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारे लड़के अपने माँ बाप को ठुकरा करके उनके मिजाज का और उनके भोलेपन का फ़ायदा उठा करके अपनी मर्ज़ी के सी शादियाँ कर रहे हैं, कोर्ट मैरिज कर रहे हैं। खुसूसन लड़कियों के ताल्लुक से हमारी शरीयत ने ये मुतनब्बा किया है कि कोई भी लड़की अपनी वली के बग़ैर, उसकी इजाज़त के बग़ैर अगर शादी करती है तो उसका निकाह बातिल है, वो निकाह सही और दुरुस्त नहीं होगा। कोई भी लड़की अपने वली की इजाज़त के बग़ैर कोर्ट मैरिज कर ले, जब तक वो अपने शौहर से मिलती रहेगी ज़िना करेगी, उसका निकाह दुरुस्त नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्युमा इमरातिन नकहत बग़ैर इज़्ने वलीहा, कोई भी औरत अपने वली की इजाज़त के बग़ैर अगर वो अपनी मर्ज़ी से निकाह कर ले, फ़निकाहुहा बातिलुन, उसका निकाह बातिल है, उसका निकाह बातिल है, उसका निकाह बातिल है। वली की इजाज़त ज़रूरी है, इसलिए लड़की बग़ैर अपने वली की इजाज़त के ख़ुद निकाह नहीं कर सकती है। हम जिस दौर में जी रहे हैं, ये मॉडर्न दौर है, यहाँ पर मग़रिबी तहज़ीब व सकाफ़त का ग़लबा है। बज़ाहिर ये नारा बहुत अच्छा लगता है कि लड़का हो या लड़की जवान होने के बाद आज़ाद हैं, वो अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले ख़ुद कर सकते हैं। लेकिन हम देखें कि जिन लोगों ने अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला अपने हिसाब से किया,
ولی کی اجازت کے بغیر، ماں باپ کی اجازت کے بغیر ان کے ساتھ کتنے مسائل پیدا ہوئے اور معاشرے میں ان کی کیا وقار اور عزت ہے، ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حکم دیا کہ کوئی بھی ولی اپنی بیٹی کی یا جس کا وہ سرپرست ہے اس کا نکاح زبردستی نہ کرے، اس سے بھی مشورہ کرے۔ تو ماں باپ کا بھی مشورہ ہونا چاہیے، لڑکی کا بھی مشورہ ہونا چاہیے۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، اگر کوئی بڑی عمر والی ہے تو وہ بتا دے گی کہ وہ شوہر کو پسند کرتی ہے یا نہیں، لیکن اگر کوئی لڑکی کنواری ہے تو وہ کیسے بتائے گی کہ اسے پسند ہے؟ ہمارے نبی نے فرمایا، جب وہ ناپسند کرے گی تو انکار کر دے گی، اور اگر وہ خاموش رہ گئی تو یہ اس کی طرف سے اجازت ہوگی۔ تو سرپرستوں کو چاہیے کہ زبردستی اپنے بچوں کی شادیاں نہ کریں۔ شادیوں میں جو رکاوٹیں ہوتی ہیں، جو ٹوٹ جاتے ہیں، رشتے جو بکھر جاتے ہیں، اس میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اولاد سے مشورے کے بغیر لوگ شادی کر دیتے ہیں۔ ہماری شریعت کا حکم ہے کہ ولی کی اجازت بھی ضروری ہے اور لڑکا لڑکی ان کا پسند ہونا بھی ضروری ہے۔ نکاح یہ انبیاء کرام کی سنت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ، اے اللہ کے نبی، آپ سے پہلے ہم نے بہت سارے رسولوں کو بھیجا۔ وَجَعَلْنَا لَكُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، اور ہم نے ان کے لیے ازواج، بیویاں پیدا کی، وہ ذریت، اور اولاد پیدا کی۔ یعنی آپ سے پہلے ہم نے بہت سارے نبیوں کو بھیجا جنہوں نے شادیاں کی اور ان کے پاس بیوی بچے ہوئے۔ یہاں بھی اسلام کی حقانیت اور اسلام کی صداقت سمجھ میں آتی ہے۔ بہت سارے مذاہب کے ماننے والے شادی بیاہ کرنا یہ عیب سمجھتے ہیں، اسی لیے آپ کو بہت سارے لوگ ملیں گے جو مذہبی رہنما ہیں، سادھو سنت کے نام پر یا پادری کے نام پر وہ شادی نہیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ بڑے لوگ ہیں، ان کو شادی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن شادی تو نہیں کرتے ہیں۔ جو حالات ہمارے سامنے ہیں کہ انہوں نے کس قدر بے حیائی اور بے شرمی کی ہے، وہ ہمارے سامنے موجود ہیں، آپ میڈیا پر دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا اسلام یہ کہتا ہے ہر ایک کو شادی کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی انسان کتنا بھی بڑا مذہبی رہنما ہو، لیکن ہر ایک کے اندر اللہ نے شہوات رکھے ہیں، جذبات رکھے ہیں۔ اگر ان شہوات اور جذبات کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کیا گیا تو انسان حیوان بن جاتا ہے۔ انسان کو اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے غلط راستہ اپنانا پڑتا ہے۔ اس لیے ہمارے مذہب نے ہم ہر ایک کو حکم دیا ہے، انبیاء کرام جو اس ملت کے اور پورے انسانیت کے سب سے بہترین لوگ تھے اور یہ سب سے بہترین جماعت تھی، انبیاء کے تعلق سے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو بھیجا تمام کے تمام نے شادیاں کی، ان کے پاس بیوی اور بچے بھی تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی شادیاں کی اور آپ نے فرمایا، نکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تین صحابہ آپ سے ملنے کے لیے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت گھر پہ نہیں تھے۔ آپ کی ازواج سے پوچھا کہ آپ رات میں کیا کرتے ہیں؟ آپ کے بارے میں بتایا گیا کہ آپ رات میں اس طرح کی عبادتیں کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے اس کو مختصر سمجھا اور یہ سمجھا کہ آپ تو اللہ کے نبی ہیں، آپ تھوڑی عبادت کریں گے تو کافی ہے۔ وہ تین صحابی جو آئے تھے، وہ تین صحابی نے ایک عجیب سوچ کے حساب سے ایک عجیب پلان بنایا۔ ایک شخص نے کہا، میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، ہمیشہ روزہ رکھوں گا، کبھی بغیر روزے کے نہیں رہوں گا۔ اور ایک صحابی نے کہا، میں رات بھر نماز پڑھوں گا، میں رات بھر نماز پڑھوں گا، سوؤں گا نہیں۔ اور ایک صحابی نے کہا، میں شادی نہیں کروں گا۔ بظاہر یہ عمل بہت اچھا لگتا ہے، اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، بہت اچھا آدمی بھائی، ہماری زبان میں اس کو ولی کہتے ہیں۔ یہ ولی نہیں، یہ شیطانیت ہے۔ روزہ رکھنا اچھی بات ہے، لیکن ہمیشہ روزے سے رکھنا یہ بری بات ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند کیا۔ رات میں تہجد کی نماز پڑھنا اچھی بات ہے، لیکن رات بھر نماز پڑھنا یہ بری بات ہے۔ آج ہم لوگ اس کو ولایت سمجھتے ہیں، کہتے ہیں ایک آدمی نے اتنے سال تک ایک ہی پیر پر کھڑے ہو کر کے نماز پڑھا، وہ انسان تو نہیں ہو سکتا ہے، شیطان ہی اس طرح کی حرکتیں کر سکتا ہے۔ ہمارے نبی نے اس کو ناپسند کیا۔ ایک صحابی نے کہا، میں شادی نہیں کروں گا، بغیر شادی کے رہوں گا۔
हमारे नबी ने इसको नापसंद किया, तीनों को बुलाया, कहा देखो मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैं कभी रोज़े से भी रहता हूँ, कभी बग़ैर रोज़े के भी रहता हूँ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैं रात में नमाज भी पढ़ता हूँ, सोता भी हूँ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैंने शादी की है, मेरे पास बीवी बच्चे हैं। उसी वक्त आपने फरमाया था फमन रगिबान सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो शख्स मेरी सुन्नत से एराज करेगा वो मुझ में से नहीं है। मालूम ये हुआ निकाह अंबिया की सुन्नत है और निकाह हमारे नबी की ख़ास तौर पर सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निकाह आधा दीन है, निकाह आधा दीन है। अल्लाह अकबर, आधा दीन हमारे नबी ने फरमाया। आपने फरमाया इज़ा तज़व्वजल अब्दु फ़क़द इस्तकमला निस्फ़द्दीन, कोई भी मर्द अगर उसने शादी कर ली, निकाह कर लिया, फ़क़द इस्तकमला निस्फ़द्दीन, उसने आधा दीन मुकम्मल कर लिया। निकाह करने से आधा दीन मुकम्मल होता है। फलयत्तक़िल्लाह फ़िल बाक़ी, उसको चाहिए कि बाकी आधे के मामले में भी अल्लाह से डरे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को आधा दीन क्यों कहा है, इस ताल्लुक से शारहीन ने लिखा है कि अगर आदमी नेक है और उसको नेक बीवी भी मिल गई तो ये उसके लिए बड़ी खुशी की बात है। क्यों? इसलिए कि अगर शौहर सुस्ती करेगा तो बीवी पुश करेगी, और वो घराना बहुत अच्छा घराना है जहाँ पर दीनी माहौल है, वो जोड़ी बहुत अच्छी जोड़ी है जिसमें एक दूसरे के लिए दुनिया की नहीं आखिरत की फिक्र करते हैं। बहुत सारे लोग अपनी बीवियों से मोहब्बत करते हैं लेकिन आखिरत को भूल करके, बहुत सारी बीवियां हैं जो अपने शौहरों से मोहब्बत करती हैं लेकिन आखिरत को भूल करके। वो जोड़ा अच्छा नहीं है, वो जोड़ा अच्छा है जो शौहर बीवी के लिए आखिरत के लिए फ़िक्रमंद हो, बीवी शौहर के लिए भी आखिरत के लिए फ़िक्रमंद हो, बीवी शौहर को नमाज के लिए जगाए, शौहर बीवी को नमाज के लिए जगाए, शौहर बीवी को नेकी की तलकीन करे, बीवी शौहर को नेकी की तलकीन करे, नेकियों के मामले में एक दूसरे का ताउन करे, वो जोड़ा बेहतरीन जोड़ा है। इसलिए ऐसे ही जोड़ों का इंतखाब करना चाहिए। लेकिन नेक बीवियाँ रोड पर नहीं मिला करती हैं, नेक बीवियां नेक घरानों में मिला करती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरबाउम मिनस सआदा, चार चीजें हैं जो सआदत मंदी की इलामत हैं। अरबाउम मिनस सआदा, चार चीजें ऐसी हैं जो सआदत मंदी की इलामत हैं। अगर किसी को ये चार चीजें मिल गई तो वो बड़ा खुश नसीब इंसान है, वो बड़ा सआदतमंद इंसान है। कबल इसके कि मैं आगे बढ़ूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ये चारों चीज़ें हम सबको नसीब फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हम सबको सआदतमंदों में शामिल कर ले। वो चार चीज़ें क्या हैं? अल-मरअतुस्सालिहा, किसी को नेक बीवी मिल गई, अगर किसी को नेक बीवी मिल गई तो ये सआदतमंदी की अलामत है। नंबर दो अल-मस्कनुल वासे, कुशादा घर, कुशादा घर, बड़ा घर, हवा पास होती हो, उजाला होता हो। बहुत सारे लोग ऐसे घर में रहते हैं भूत का घर रहता है, कोई मेहमान आ गया तो घर में नहीं बुला सकते हैं, कोई रिश्तेदार आ गया तो घर में ठहरा नहीं सकते हैं। मेरे भाइयों ये सआदतमंदी नहीं है, घर कुशादा होना चाहिए, घर कुशादा होना चाहिए, ये सआदतमंदी की दलील है। अल-मस्कनुल वासे। नंबर तीन वल जारुस सालिह, नेक पड़ोसी, पड़ोसी भी नेक होना चाहिए। कहा जाता है अलजारु कबलद दार, घर खरीदने से पहले पड़ोसियों के बारे में पता लगा लें, जिस जगह पर आप घर खरीद रहे हैं वहाँ के लोग कैसे हैं, इसलिए कि माहौल का असर आप पर भी होगा, आपके बच्चों पर भी होगा। माहौल बहुत अच्छा होना चाहिए। ये और बात है कि हम कौन सा माहौल पसंद करते हैं, ये हमारे मिजाज के ऊपर है। चौथी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल-मरकबुल हनी, कंफर्टेबल सवारी, सवारी अच्छी हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग जानवरों पर सवारी करते थे, घोड़ा है, ऊँट है, गधा है, खच्चर है, कंफर्टेबल होना चाहिए, भिदकना नहीं चाहिए, नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। आज के ज़माने में कार है, मोटरसाइकिल है, मुख्तलिफ किस्म के गाड़ियाँ आ गई हैं, कम्फर्टेबल होना चाहिए, हमारी ज़रूरत पर हमारे काम आने वाली चीज़ होनी चाहिए। तो ये चार चीज़ें सआदतमंदी की अलामत हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निकाह, निकाह ये इंसान की ज़रूरत है,
निकाह में इंसान को सुकून मिलता है। आप देखेंगे कि जो लोग निकाह नहीं करते हैं, शादी ब्याह नहीं करते हैं, वो हमेशा उलझे हुए रहते हैं, उनकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं रहता। हमारे दरमियान बहुत सारे लोग हैं, रोज़ हमारे साथ रहते हैं, मैं देखता हूँ, मैं जो फील कर रहा हूँ, मैं जो महसूस कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि जो लोग शादी ब्याह नहीं करते हैं उनका मिजाज अजीब तरह का होता है, वो किसी से कोऑपरेट नहीं करते हैं क्योंकि उन्होंने ज़िम्मेदारी को समझा ही नहीं। जो आदमी मुजर्रद हो, जिसके ऊपर किसी तरह की कोई ज़िम्मेदारी ना हो, अक्सर वो लाओबाली हो जाता है, लोगों से उलझ जाता है। तो शादी ये सुकून का बाइस है, इसलिए इंसान को शादी करना चाहिए अगर उसके पास इस्तेआत है। अल्लाह ने फरमाया हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, वो अल्लाह है जिसने तुमको एक ही नफ्स से पैदा किया, वजअला मिनहा ज़ौजहा, और उसी से उसकी बीवी बनाया। मालूम ये हुआ लियस्कुना इलैहा, ताकि वो अपनी बीवी के पास सुकून हासिल करे। इंसान अपनी बीवी से सुकून हासिल करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया की तीन चीज़ें मुझे महबूब हैं। दुनिया की तीन चीज़ों से हमारे नबी ने मोहब्बत की है। आपने फरमाया अत्तीब, खुशबू। खुशबू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था, आप खुशबू बहुत इस्तेमाल करते, आपके बदन से हमेशा खुशबू फूटती रहती थी, आप खुशबू बहुत इस्तेमाल करते। दूसरी चीज़ आपने फरमाया अलमरा, औरत, औरत मुझे बहुत पसंद है। तीसरी बात आपने फरमाया कि नमाज में मेरे आँखों की ठंडक। तो जो शख्स औरतों को नापसंद करता हो, बहुत सारे लोग औरतों से नफरत करते हैं, आम औरतों से छोड़ो अपनी बीवियों से भी नफरत करते हैं, अजीब मिजाज है लोगों का। वो बीवी जो दिन रात आपके लिए मेहनत करती है, आपके घर को सजा और संवार कर रखती है, आप जब घर पहुंचते हैं आपको सुकून मिलता है, आपकी नस्ली अफजाइश का जरिया है, आपको गर्म खाने पका कर देती है, लोग बीवी को नापसंद करते हैं। अपने अंदर हजारों गलतियां हैं, एहसास ही नहीं होता। बीवी कभी कोई गलती कर दी तो भड़क जाते हैं। हमारे नबी ससुर ने फरमाया कि औरतें टेढ़ी पिछली से पैदा की गई हैं, वो थोड़ा टेढ़ी रहेंगी, लिहाजा तुमको चाहिए कि उनके टेढ़ेपन के साथ फ़ायदा उठाओ। जब हमें मालूम है, हमारा दीन ये कह रहा है कि औरतें टेढ़ी पसली से पैदा की गई हैं, ज़रा टेढ़ी रहेंगी, उनको सिनफे नाजुक कहा जाता है, आप मोहब्बत से औरत का दिल जीत सकते हैं, लेकिन आप रोक डाल करके हुकूमत करके नहीं कर सकते। हमें चाहिए कि औरतों के जज्बात और एहसासात को समझें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तीन चीज़ें पसंद थी उसमें औरत भी है। इसी तरीके से निकाह नस्ली अफजाइश का ज़रिया है। अगर आदमी निकाह नहीं करेगा तो नस्लें कैसे बढ़ेंगी? इसलिए जो लोग निकाह नहीं करते हैं वो लावलद होते हैं, उनकी बीवी नहीं होती है, बच्चे नहीं होते। निकाह नस्ली अफजाइश का ज़रिया है, इसलिए शरई तौर पर निकाह करना ये इस्लाम का हुक्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तज़व्वुजुल वदूद अल वलूद फइन्नी मुकाथिरुम बिकुमुल उमम, तुम ज़्यादा मोहब्बत करने वाली, ज़्यादा बच्चा पैदा करने वाली औरतों से, लड़कियों से शादी करो, इसलिए कि मैं अपनी उम्मत की कसरत की बुनियाद पर तमाम उम्मतों पर फ़ख्र महसूस करूँगा। यहाँ मैं आपको बता दूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातों का हुक्म दिया, अल वदूद अल वलूद, ज़्यादा मोहब्बत करने वाली, ज़्यादा बच्चा पैदा करने वाली। आज लोग कौन सी लड़की ढूंढते हैं? ज़्यादा कमाने वाली। एक ज़माना था कि अगर कोई औरत कमा कर लाती थी तो लोग कहते थे कि ये जोरू की कमाई खा रहा है, ये नामर्द है, बीवी की कमाई खाता है। अफसोस है आज लोगों पर, लोग बीवियों की कमाई खा रहे हैं। तज़व्वुजुल वदूद अल वलूद, तुम ऐसी लड़कियों से शादी करो जो ज़्यादा मोहब्बत करने वाली हों, ज़्यादा बच्चा पैदा करने वाली हों, ज़्यादा कमाने वाली नहीं। सहाबा ने पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, हमें कैसे मालूम होगा कि कौन औरत ज़्यादा मोहब्बत करने वाली है, कौन औरत ज़्यादा बच्चा पैदा करने वाली है? हमारे नबी ने फरमाया उसके ख़ानदान को देखो, उसकी माँ को देखो, उसकी नानी को देखो। मेरे भाइयों, हम यहाँ जमात के कितने लोग बैठे हैं, कितने भाई हैं? 7 भाई, 8 भाई, 12 भाई, 3 बहनें, 5 बहनें,
लेकिन आज हमारा हाल क्या है, मुश्किल से एक बच्चे दो बच्चे। ऐसा नहीं है कि अल्लाह नहीं दे रहा है, कुछ लोगों की मजबूरियां होंगी अल्लाह नहीं देता वो अलग मसला है, लेकिन हम खुद पाबंदियां लगा रहे हैं। क्यों? बीवी को नौकरी के लिए जाना है, बीवी को काम पर जाना है, शौहर को भी काम पर जाना है, बीवी को भी काम पर जाना है। शौहर अपने ऑफिस चला गया, बीवी अपने ऑफिस चली गई, बच्चों की देखभाल करने वाला कोई नहीं है, और बच्चों की परवरिश करने वाली कौन है? नौकरानी। नौकरानी अपने हिसाब से ही तरबियत करेगी। बच्चों को पैदा करना कमाल नहीं है, बच्चों को खिलाना पिलाना कमाल नहीं है, ये हर इंसान करता है, जानवर भी करते हैं। हमारा इस्लाम हमको ये तालीम देता है कि अपने बच्चों को दीनदार बनाएं, ताकि हमारे जाने के बाद हमारे नस्लों में दीन बाकी रहे। हमने अपने बच्चों को दीनदार नहीं बनाया, हमने मालदार बनाया, हमने उनको एजुकेटेड बनाया, हमने उनको तरक्की याफ्ता बनाया, लेकिन हमने दीनदार नहीं बनाया। क्यों? माँ को फुर्सत नहीं है बच्चे की तरबियत करने की, बाप को फुर्सत नहीं है बच्चे की तरबियत करने की। मेरे भाइयों, जो जैसी तरबियत करेगा वैसे ही बच्चा तैयार होगा। खिलाना पिलाना पढ़ाना लिखाना ये कोई ऐब की बात नहीं है, मैं इसकी मुखालफत नहीं कर रहा हूँ। अपने बच्चों को दीनदार बनाकर जाओ, वरना हमारे जाने के बाद हमारी नस्लों से दीन उठ जाएगा। आज हाल यही है, हमारा दीन, हमारे लोग, हमारी नस्लें इर्तिदाद की तरफ जा रही हैं। आज दीन हमारे घरों से निकल रहा है। हमारे घरों में पैसे हैं, हमारे घरों में सहूलत के सामान हैं, हमारे घरों में हर तरह की चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन हमारे घरों में नहीं है तो सुकून नहीं है, हमारे घरों में दीनदारी नहीं है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कि अपने बच्चों को दीनदार बनाएं। इसी तरीके से शादी ब्याह के जो फवाइद हैं, उनमें से एक फ़ायदा ये है कि निगाहों की हिफाजत होती है। एक आदमी, उसके ऊपर किसी तरह की कोई पाबंदी, जहाँ चाहता है मुँह मारता, जैसा चाहता है ज़िंदगी गुजारता है, लेकिन जब एक आदमी शादीशुदा हो जाता है तब उसको एहसास होता है अपनी ज़िम्मेदारी का। वो कहीं भी रहता है वो सोचता है उसके घर में उसकी बीवी उसका इंतज़ार कर रही है, उसके घर में उसके बच्चे उसका इंतज़ार कर रहे हैं। वो बाहर भी रहता है तो ज़हनी तौर पर अपने घर वालों की फ़िक्र करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुम अलबात फलियतज़व्वज फइन्नहु अग़ज़्ज़ु लिलबसर व अहसनु लिलफर्ज। ऐ नौजवानों की जमात, तुम में से जिसके अंदर भी निकाह करने की इस्तताअत और ताकत है, उसको चाहिए कि वो शादी कर ले। फइन्नहु अग़ज़्ज़ु लिलबसर, वो निगाहों की हिफाजत का ज़रिया है। आदमी जब शादीशुदा होता है तो उसको एहसास होता है, किसी की बेटी पर अगर गलत निगाह डालता है तो सोचता है मेरे घर में मेरी बहन है, किसी की बीवी पर गलत निगाह डालता है तो सोचता है मेरी बीवी पर भी कोई गलत निगाह डाल सकता है। मेरे भाई, आदमी को एहसास होता है। जब आदमी शादीशुदा हो जाता है उसकी निगाहें झुक जाती हैं, वो वफादार हो जाता है, वो दीनदार हो जाता है। या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुम अलबात फलियतज़व्वज। ऐ नौजवानों की जमात, अगर तुम्हारे अंदर शादी की ताकत है तो तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। फइन्नहु अग़ज़्ज़ु लिलबसर, ये निगाहों की हिफाजत का ज़रिया है। व अहसनु लिलफर्ज, और शर्मगाह की हिफाजत का भी ज़रिया है। इसलिए शहवत तो आदमी ख़त्म नहीं कर सकता है, इसलिए शहवत को सही तरीके से पूरी करेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि शौहर अपनी बीवी से हमबिस्तरी करता है तो उसको सदका का सवाब मिलता है। सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल, बीवी से हमबिस्तरी करता है तो भी सवाब मिलता? कहा हाँ, अगर उसके शहवात और जज्बात बेदार हों और कहीं दूसरी जगह जाकर के गलत तरीके से अपनी शहवत को पूरी करेगा तो उसको गुनाह मिलेगा कि नहीं? कहा हाँ मिलेगा। कहा जब वही सही तरीके से करता है तो सवाब भी मिलता है। अपनी बीवी से सही तरीके से शहवत पूरी करना ये सवाब का सबब है। इसलिए हमें चाहिए कि अगर हमारे अंदर ताकत है तो हम निकाह करें, इससे निगाहों की हिफाजत होती है, शर्मगाह की हिफाजत होती है। लेकिन अगर कोई शख्स जवान हो गया है, लड़का हो या लड़की, और उसके पास शादी की ताकत नहीं है, हमारे नबी ने फरमाया, तो उसको चाहिए कि वो रोज़ा रखे। फइन्नहु लहू विजा, तो ये रोज़ा रखना उसके लिए ढाल हो जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई शख्स निकाह करने की
कोशिश करता है, रास्ते हमवार नहीं हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए रास्ते निकाल देता है। एक आदमी इसलिए निकाह करना चाहता है ताकि वो अपने शर्मगाह की हिफाजत करे, सही तरीके से हिफाजत करे और गलत हरकत ना होने पाए, तो अल्लाह उसकी मदद करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन आदमी ऐसे हैं कि उनकी मदद करना अल्लाह पर हक है, अल्लाह उनकी ज़रूर मदद करता है। वो तीन आदमी कौन कौन हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया, मुकातब गुलाम। मुकातब गुलाम किसे कहते हैं? पहले ज़माने में लोग गुलाम बना लेते थे, उसको आज़ाद करवाया जाता, तो मुकातब गुलाम उसे कहते हैं जिसने अपने मालिक से समझौता कर लिया कि मैं तुमको इतना दे दूंगा तो मुझे छोड़ दो, तो कहता है ठीक है। अब वो मुकातब हो गया, अब उसको एक रकम दे करके अपने आका से छुटकारा हासिल करना। अगर वो मेहनत करता है, मुकातब है, अल्लाह ताला ज़रूर उसकी मदद करेगा, मुकातब गुलाम। दूसरा, हमारे नबी ने फरमाया, निकाह करने वाला जो पाक दामनी चाहता है, वो चाहता है कि गलत काम ना करे, उससे गलती सरजद ना हो जाए, शहवत को सही तरीके से पूरी करे, तो वो निकाह का इरादा करता है तो अल्लाह ताला रास्ते निकालता है, उसकी ज़रूर मदद करता है। इसी तरीके से अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाला, अल्लाह उसकी भी मदद ज़रूर करता है। बहुत सारे लोग मोहब्बत करने वाले आपको मिलेंगे और हर आदमी एक दूसरे से मोहब्बत करता है, लेकिन निकाह में जो मोहब्बत रखी है अल्लाह ने, वो किसी चीज़ में नहीं। इसीलिए निकाह के ज़रिए से जो मोहब्बत होती है, वो टूट कर मोहब्बत होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लम नरा लिल मुतहाब्बैन मिसला निकाह। हमने निकाह के ज़रिए से जो दो इंसान आपस में मोहब्बत करते हैं, ऐसी मोहब्बत हमने देखी ही नहीं। निकाह में अल्लाह ने वो मोहब्बत रखी है। निकाह शरई तरीके से किया जाए, निकाह अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए, निकाह अपने शर्मगाह की हिफाजत के लिए किया जाए, निकाह नस्ली अफजाइश के लिए किया जाए, निकाह नबी की सुन्नत समझकर किया जाए, निकाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत में इजाफे की नियत से किया जाए, निकाह अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए किया जाए, तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला उसमें ज़रूर मदद करेगा। निकाह के लिए ज़रूरी है कि इंसान सालेह बीवी का इंतखाब करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये पूरी दुनिया एक मता है, फ़ायदा उठाने की चीज़ है, और इसमें सबसे बेहतरीन चीज़, अगर कोई सबसे कीमती चीज़ है, तो अलमरातु सालिहा, नेक औरत है। आपने फरमाया, दुनिया कुल्लहा मताउन व खैरु मताई दुनिया अलमरातु सालिहा, ये पूरी की पूरी दुनिया फ़ायदा उठाने की चीज़ है, और सबसे कीमती चीज़ जो है एक सालिह औरत है। सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे इंसान मोहब्बत करता है, और जिन चीज़ों को मोहब्बत करता है उनको छुपा कर रखता है, उनको तिजोरियों में रखता है ताकि चोरी ना हो जाए, ताकि किसी की निगाह ना पड़ जाए, कोई गलत आदमी निगाह डाल करके हसद का शिकार ना हो जाए और हमारी जान खतरे में ना पड़ जाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, सबसे कीमती चीज़ अगर कोई है तो वो सालेह औरत है, इसकी हिफाजत की जाए, इसको घर की चार दीवारी में रखा जाए, लोगों की निगाहों से दूर रखा जाए, किसी की निगाह पड़ जाएगी, आपकी बीवी पर गलत निगाह डाल सकता है, हसद का शिकार हो सकता है, आपको फितने में मुब्तला कर सकता है। नेक चीजों की हिफाजत की जाती है मेरे भाइयों, नेक बीवियों की हिफाजत किया जाए। यह घर की नौकरानी नहीं, यह घर की मलिका है, यह घर की मलिका है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अक्सर जगहों पर जहां बैत का जिक्र किया है, औरत की तरफ निस्बत की है, औरत की। ये एक मजमून है, किसी मौका पर इंशाल्लाह बात होगी कि घर की निस्बत औरत की तरफ की गई है। मालूम ये हुआ, जो घर हमारा रहता है शादी के बाद, निकाह के बाद, वो घर औरत के हवाले हो जाता है। उसको बनाना, उसको संवारना और उसकी तरक्की करना, ये औरत के हवाले हो जाता है। वक्त ख़त्म हो चुका है, इंशाल्लाह फिर गुफ्तगू होगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को निकाह के मकासिद को समझने की और सुन्नत के मुताबिक निकाह करने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, आमीन।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة